झंडू का कफ सिरप, इसकी एमआरपी 5 रुपए है। ये 8 ml का है। इसका इस्तेमाल हम अगर किसी भी प्रकार का आपको खांसी हो, गले में खराश हो, सूखी खांसी हो, कफ वाली खांसी हो, जुकाम की दिक्कतें हो, तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका रिस्पांस बहुत ही अच्छा है। कई सारे डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब भी करते हैं इस्तेमाल करने के लिए। अब जानते हैं इसे कैसे यूज करना है। इसे यूज करना बहुत ही आसान है। इसे यूज करने के बाद कम से कम आप 15 से 20 मिनट तक पानी मत पीजिएगा। इसे आप एक दिन में 3 से 4 इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जानते हैं कुछ साइड इफेक्ट्स के बारे में। इसका अभी तक कोई साइड इफेक्ट देखने के लिए नहीं मिला, क्योंकि ये एक हर्बल है, आयुर्वेदिक है। ये किसी भी मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन आपको मिल जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए।